thank <laughs> सयानी होते ही उसकी शादी के प्रयत्न परिवार में शुरू हो जाते हैं बेटी को जब इस बात का पता चलता है तो स्वाभाविक तौर पर उसकी उत्सुकता जागृत होती है वो अपनी माँ से कई तरह के सवाल पूछती है अब जो गीत आप सुनने जा रहे हैं उसमें बेटी के प्रश्न और माँ के उत्तर इनके माध्यम से महाराष्ट्र की परंपराएं और रूढ़ियाँ स्पष्ट हो उठती हैं Outro मछियारों के परिवार में शादी एक अच्छा खासा उत्सव ही होता है छतरी की छाया में चलता हुआ दूल्हा ढोल नगारों के ध्वनि में अभिव्यक्त तो हुआ देहात का वातावरण ये सब देखते ही बनता है इस माहौल में जब युवा लड़के और लड़कियां आपसी छेड़छाड़ हंसी मजाक में जुट जाते हैं उस समय के आनंद का स्वरूप कुछ और ही होता है कतो का चालो के परिवार में शादी जो एक बढ़िया उत्सव माना जाता है उसमें गहनों से लदे मर्द और औरतें मस्ती में झूम झूम कर नाचती और गाती है दूल्हा दुल्हन के आसपास घूमने वाली बहनें और उनकी बाकी सहेलियों को विशेष महत्व दिया जाता है जिनको महाराष्ट्र में करौली कहते हैं तो अब हम देखेंगे इन करौलियों से घिरा दूल्हा और शादी की पूरी रस्में शादी से लेकर कन्या की विदाई तक